एक पहाड़ के पीछे एक पेड़ पर बंदरों की एक टोली रहती थी। वे बंदर बहुत उछल कूद करते और तूफान मचाते। उस पेड़ पर अनेक पक्षियों के घोंसले थे। एक दिन अचानक मूसलाधार बारिश होने लगी। तूफान मचाने वाले बंदर उस पेड़ पर जाकर चढ़ गए। वो पेड़ की डालियों पे चुपचाप जाकर बैठ गए। पक्षी अपने घोंसलों में आराम से बैठे हुए थे। बारिश के पानी में भीगते हुए बंदरों को देखकर उन्हें बहुत मजा आ रहा था। एक बंदरिया का बच्चा ठंड से ठिठुर रहा था। यह देखकर बंदरिया बोली, मेरा बच्चा ठंड से ठिठुर रहा है, जल्दी से कोई उपाय करो। यह सुनकर मैना बोली, इस मूसलाधार बारिश में अब क्या उपाय करोगी? उपाय तो पहले करना चाहिए था। देखो, हमने पहले से ही घोंसला बना लिया है, इसलिए हम आराम से घोंसले में बैठे हैं। तभी एक बंदर की नजर जुगनू पर पड़ी। वह उसे अग्निकण समझकर ले आया। तभी पेड़ पर बैठी मैना बोली, अरे मूर्ख बंदर, यह एक जुगनू है, इनसे बच्चे की ठंड कायम नहीं होगी। मैना की बच्ची, अब तू चुप होगी या नहीं, या तोड़ डालू तुम्हारा घोंसला। यह सुनकर सभी चिड़िया डर गई, पर बंदर का गुस्सा ठंडा नहीं हुआ और सभी चिड़ियों के घोंसलों को उसने तोड़ दिया। अपने टूटे हुए घोंसलों को देखकर वे दुखी हो गई। तो बच्चों, हमें इससे क्या शिक्षा मिलती है? कभी किसी को सलाह नहीं देनी चाहिए।